अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, अज की वीडियो जनाब अपने फार्म दी के अपने फार्म की रूटीन जनाब कितने पहुंची है। सब तो पहले माशाल्लाह जी अपना ब्रीडर बकरा डॉक्टर अल्हम्दुलिल्लाह जनाब डॉक्टर का बहुत ही अच्छा रिजल्ट जनाब आया। बहुत अच्छा रिजल्ट आया, जितना असी सोच रखिए उस तो भी अल्लाह पाक बेहतर रिजल्ट सन दिता है। बकरे के माशाल्लाह पॉइंट बड़े अच्छे हैं माशाल्लाह, पिछू भी ब्लड लाइन बड़ी अच्छी तैयार की है। बिल्कुल जनाब बंद मत्था, एक वाल सफेद ने जनाब मत्थे चिट्टी अख, झालर भी अच्छी, सिंग भी माशाल्लाह चिपटे मोटे सिंग च और डबल फ्रेम का बकरा है। इस टाइम जनाब यदि हाइट हुई है 44.5 इंच। मेरे को आया जनाब 4 दांद, लेकिन जो इस टाइम माशाल्लाह 6 दांद घट गया, छिगा बकरा माशाल्लाह हो गया। उस तो बाद जनाब तुम बकरी चेक करने हैं माशाल्लाह अजवा जनाब अपने गोट फार्म की अजवा गोट बकरी माशाल्लाह बहुत ही अच्छी ब्लड लाइन का जानवर है जनाब। जो लई आई एक बकरा के तले माशाल्लाह मौजूद है, बकरा मैं ऑलरेडी सेल कर दिता है। तो बकरी माशाल्लाह 18 अगस्त की क्रॉस हुई है, इन्हों 2 महीने पहुँचते पैन माशाल्लाह। बाकी बकरी का रिजल्ट बहुत अच्छा है अल्हम्दुलिल्लाह। बकरी थले बच्चा भी चंगा है और बकरी थले दूध भी चंगा और माशाल्लाह क्वालिटी भी बकरी की बहुत अच्छी है। डॉक्टर और अजवा का क्रॉस हो सी इंशाल्लाह क्रॉस होया, अल्लाह के हुक्म नाल रिजल्ट इंशाल्लाह अल्लाह के हुक्म नाल बहुत अच्छा हमसी, क्योंकि नस्ल जनाब अच्छी होवें तो रिजल्ट भी अच्छे आते हैं। बाकी जनाब उस तो बाद तुहानू अपने फार्म की दूसरी बकरी अनमोल, ये जनाब फर्स्ट टाइम पाठ है जनाब, पहला सूआ मेरे को सूई है, लेकिन ये जो मैं लई आई गब्बन ही आई। गब्बन लवन का मेरा मकसद यह है कि जो मैं इन्होंने लै रही हाँ ना, तुहानू पता चंगी बकरी तो बड़ा रेट भरना पौंदा है, ताकि जो बच्चे इन्होंने को जमे कम से कम जनाब वो कुछ ना कुछ इन्होंने थले लै आने इन्हों की रेंज में। बाकी बकरे तो ये ब्रीडर तो हाली फिलहाल क्रॉस नहीं हुई, ये तले बच्चे 2 माशाल्लाह पट्ठे न पाइया। तो उस तो बाद जनाब आप जुगनी पट्ठ, ये भी माशाल्लाह फर्स्ट टाइमर है, मूँह हारे 2 दांद होई है, ये भी अपने को माशाल्लाह सूई है। इस भी बच्चा दिता है एक जनाब बच्चा दिता है, बच्चा बड़ा प्यारा बकरा दिता है सू, लेकिन ये भी अपने डॉक्टर की ब्लड लाइन चू नहीं है पई, लेकिन ये माशाल्लाह बहुत अच्छी पाठ है, दूध भी चंगा और बकरी का रिजल्ट भी बहुत है। ये अपनी जमजम पाठ माशाल्लाह फर्स्ट टाइमर हाले 2 दांद है माशाल्लाह, बहुत अच्छे फार्म दी, पिछू बड़ा अच्छा खून है इहदा। तो ये भी अपने डॉक्टर तो क्रॉस हुई है तकरीबन, इनू अज तकरीबन होने पैन को 18 दिन होने पैन क्रॉस हुई नू। ये भी माशाल्लाह डॉक्टर क्रॉस हुई, अल्लाह के हुक्म नाल जनाब यदी भी बड़ी उम्मीद है कि अल्लाह पाक अच्छा रिजल्ट देसी, जानवर बहुत अच्छा है। तो यह जनाब पाठ मैं लई आई बड़ी कमज़ोर है, जो लई आई यदा भी माशाल्लाह मैं रिजल्ट चेक किया कि हवाना माशाल्लाह अच्छा है। गब्बना बकरियां लवन का मकसद मेरा है कि ताकि एक तो मैंने पता चल जाए कि ये बकरियां बच्चे किस तरह दे रहे हैं, अच्छा ब्लड रिजल्ट दे रही हैं या नहीं दे रही हैं। फिर उस तो बाद जनाब कि बकरियां बच्चे पाल सन या ना पाल सन, दूध की एवरेज इन्हों को कितनी है, ब्लड लाइन अच्छी हो बकरी के दो चंगे हो, फिर जनाब जानवर बनता है जाके डबल फ्रेम का। उस तो बाद इन्होंने वास्ते माहौल माशाल्लाह बड़ा ही बेहतरीन बनाया, खुला माहौल बनाया। इस फार्म में जनाब अपन जी बकरियां फार सेल यानी कि अपने वाड़ जड़ियाँ मैं अपने खरीदा बेचना कारोबार वाली, और इस वाड़ जनाब अपन बकरियां जड़ियाँ अपने फार्म दियाँ। उस तो बाद जनाब ये अपनी कबूतरी पट्ठ माशाल्लाह फर्स्ट टाइमर जनाब, ये तले माशाल्लाह एक बच्चा बकरा, ये डॉक्टर की ब्लड लाइन के बच्चा माशाल्लाह जो असी लै आंदी ये नाल बकरा तो ये पट्ठ असी कट्ठे लैके आया से, ये माशाल्लाह बड़ा अच्छा रिजल्ट है माशाल्लाह। हाले जनाब असी सुबह दूध पिलाया तो फिर भी माशाल्लाह अच्छा दूध तैयार कर, दूध बड़ी एवरेज है। बच्चे के तले माशाल्लाह हाले जनाब डॉक्टर का 16 दिन का बच्चा माशाल्लाह 16 दिन का, और पॉइंट माशाल्लाह बकरे के बड़े ही कमाल हैं माशाल्लाह। डॉक्टर भी अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी ब्लड लाइन का जानवर है जी, ये बहुत घट और नसीबा नाल चीज़ा लभण वालियां। तो बच्चा जनाब माशाल्लाह 16 दिन का बच्चा, तो एवरेज चेक करो अल्लाह का हुक्म अपने बकरे अपने डॉक्टर नाल भी इंशाल्लाह 2 इंच उच्चा बनसी, जिस तरह साम बनती रही। बच्चे के पॉइंट बड़े माशाल्लाह, डबल हड्डी का डबल फ्रेम का बकरा है। तो बाकी चीज़ बहुत ही अच्छी है। पिछली दफ़ा वीडियो लाई है तो काफ़ी भाई आखना जी बच्चा तुम सेल करना है, हाँ कोई शौकीन भाई शौक वाला रेट लावे तो जनाब आप सेल कर दे सो, बच्चा फार सेल दे जे भाई भी लाना चाहे आप दे दे सो। तो बाकी जनाब माशाल्लाह बकरियां कोई फार सेल नहीं ने, बकरा कोई नहीं फार सेल ने, ये बच्चा अगर किसी को चाहिए तो मिल जासी जोड़ा भाई शौक वास्ते ले सी। ये बच्चा लेकिन ये माशाल्लाह पॉइंट बहुत अच्छे हैं, तो अल्लाह के हुक्म नाल रिजल्ट भी बहुत अच्छा है बकरे का। तो उम्र यदि इस टाइम जनाब तकरीबन अज 16वां दिन माशाल्लाह है। बाकी जनाब दुआवां याद रखो माशाल्लाह, शौक कर रहे हैं 6 बकरियां एक बकरा अपने फार्म से मौजूद है। कोई लै आमने तो कोई शौक वाला दोस्त आ जाता लै जाता है, फिर जनाब तलक बेस से नेवने में पाते जानवर। तो बाकी दुआवां याद करो, तो माशाल्लाह बकरियां का शौक करो, बहुत अच्छा रिजल्ट है, अच्छी प्रॉफिट है। सस्ती चीज़ ना जाओ, सस्ती वाल जाना है 1-2 लवो, बाकी शौक वाला शौक करो तो इंशाल्लाह अच्छा और बेहतरीन प्रॉफिट कमा सकते हैं।
अल्लाह हाफिज़ जी।